want to attend a nice grand Indian wedding and love wearing those long jhumkis, but आपको ईयरलोब में टेयर है और आप नहीं पहन पा रहे, तो ईयरलोब टेयर इज़ वेरी कॉमन स्पेशली इन आवर पॉपुलेशन। बच्चों को आदत होती है ईयरलोब खींचने की, वहाँ से टेयर हो जाता है। अपने काफ़ी ईयरिंग्स काफ़ी हैवी रहते हैं, स्पेशली ओल्ड ज्वेलरी, टेम्पल ज्वेलरी, आपका ईयर में जो होल रहता है ईयरिंग के लिए वो धीरे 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 लंबा होता जाता है। दोनों ईयरिंग्स ऑफ दिखते हैं, लंबे ज्वेलरी पहनने पे एक लंबा और एक छोटा ऐसे लगने लगता है। सिंपल सोल्यूशन है, इट रिक्वायर्स अ सिंपल ओपीडी प्रोसीजर कॉल्ड ईयर लोक्यूल रिपेयर। 1 हफ्ते में ठीक हो जाता है और आप वापस आपका ज्वेलरी पहन सकते हैं। या तो आप कंप्लीटली टेयर हो, पार्शियली टेयर हो, फर्क नहीं पड़ता, इट इज़ द सेम फॉर एवरीथिंग। वी कैन रीएस्टैब्लिश द सेम होल और यू कैन मेक अनदर वन डिपेंडिंग ऑन आपको क्या करना है। इट्स अ सिंपल प्रोसीजर। यू कैन कॉन्टैक्ट अस फॉर फर्दर डिटेल्स एट डॉक्टर मृण्मयी दाभोलकर झा, प्लास्टिक सर्जन, भोपाल। थैंक यू।